stand for clinical excellence and high quality of clinical care for our patients. While I'll introduce my panel, I just want to share that for this surgery, this is a big milestone for the hospital, right? This is a surgery on chronic pancreatitis, and this is a very rare surgery in the sense that this surgery being done in India and worldwide laparoscopically, that too on a young patient, is rarely reported. And Dr. Javed will speak more about that element. Let me introduce the panel. We have Mr. Rakshit Seth. He is the CEO of CK Birla Healthcare. Akshat joined the CK Birla Group back in 2014 as the head of growth and strategy for the group. He was involved in designing the strategy, doing mergers and acquisitions, and developing new businesses in the group. Back in 2016, he led the, as the CEO of CK Birla Healthcare, he led the growth and from an idea stage to the reality of two big brands. One is the CK Birla Hospital and second is Birla Fertility and IVF. I will have Akshat speak about the brand and the hospital first, and then I will go to the case details where Dr. Amit Javed will speak about it. Thank you. Thank you. Welcome to all of you, and thank you for being part of an important milestone. Can you hear me? Thank you for being part of an important milestone for us as a hospital. I think we pride ourselves on great quality clinical care, and cases such as this add to our confidence in driving many such cases in future as well. A quick introduction, and somewhere Vipul talked about the CK Birla Hospital brand. We are of course part of the CK Birla Group, which is a 150-year-old diversified conglomerate present in multiple industry segments in India and outside India. The group has been at the forefront of serving India's healthcare needs for almost 50 years with our hospitals in Calcutta, it's the CMRI and PM Birla Heart Institute, and our hospitals in Jaipur, Rukmini Birla Hospital. We also, as Vipul said, have a brand of fertility clinics by the name of Birla Fertility and IVF. This particular venture, CK Birla Hospitals, was formed 5 years ago with the start of our first hospital in Gurgaon. It's a chain of world-class multi-speciality institutions focused on the healthcare needs of the family, delivered with warmth, responsiveness, and sensitivity. As I said, the first hospital under this brand is a NABH accredited facility in Gurgaon, operational since 2017. And in these years has served more than 1 lakh families very successfully. This, our second hospital, started last year and is already doing exemplary work, one of which we will be talking in more detail today. And overall, the plan is to grow this brand of hospitals further in Delhi NCR and in other locations across the country. With these hospitals, our vision is to transform the future of healthcare through outstanding clinical outcomes, research, education, and compassionate care. We deliver, and that's our promise to every patient who comes in, global standards of clinical quality and service excellence with the highest standards of integrity, something that you would expect from a Birla Group entity. The center at Delhi, the one where all of us are sitting today, is delivering on these counts first and foremost by an exceptional team of clinicians. Clinicians such as Dr. Javed, who are leading their departments and doing exceptional work with the patients that are coming in. They are complemented very ably by our team of nursing and our other support services.
we adhere to international and national guidelines and protocols, and that's again one of our USPs. And finally, what we take great pride is in the patient satisfaction scores. Our patients consistently rate us at more than 95% satisfaction level, and which is something that we feel extremely good about. The core clinical specialties that these hospitals focus on are, of course, advanced surgical sciences and oncology, orthopedics, mother and child, family health, and critical care. With that, let me hand it back to Vipul. But once again, my gratitude to all of you for joining us in sharing and celebrating this important milestone. Thank you so much. And to move forward and introduce Dr. Amit Javed. Dr. Javed is one of the leading GI surgeons in Delhi NCR. He has over 20 years of experience and he does exceptionally complex surgeries in the field of gastro and hepatobiliary surgeries, obesity and GI oncology as well. He is an MCH from All India Institute of Medical Sciences, has been working at University of California in San Francisco as associate professor, and almost does over 1,000 surgeries every year in this area. He was also the first surgeon in India to do a pancreatic surgery on a 6-month-old pregnant lady, Whipple's surgery on a 6-month-old pregnant woman. And today this surgery again is one of the rarest in the world. I think for a child of 7 years of age, I think hardly any have been reported around the world, and probably the first in India. I will have Dr. Amit speak about the surgery and also the outcomes for the patient. Please, Dr. Good afternoon, everybody. Thank you, Vipul, for your kind introduction. So, आज हम एक बहुत इंटरेस्टिंग मैं कॉम्बिनेशन हिंदी इंग्लिश में आपसे बात करूंगा. तो हम आज एक बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत रेयर केस के बारे में हम बात करेंगे, और जो हमने एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स सर्जरी एक लैप्रोस्कोपिक टेक्निक से करी है उसके बारे में हम बात करेंगे. तो ये जो बच्चा है, ये एक 7 साल का बच्चा है जिसको जो बीमारी है उसको हम क्रॉनिक पैंक्रियाटाइटिस कहते हैं, और साथ में क्रॉनिक पैंक्रियाटाइटिस के साथ इसको बाइल डक्ट के अंदर भी रुकावट थी जिसको हम बाइल डक्ट स्ट्रिक्चर कहते हैं. अगर मैं आपको थोड़ा सा समझाऊं कि ये क्या चीज क्या है, फॉर अ ले पर्सन क्रॉनिक पैंक्रियाटाइटिस बीमारी क्या है, तो अगर हम अपना पेट देखें, अगर आप फोटो भी देखेंगे सामने, तो पेट में सबसे ऊपर रीढ़ की हड्डी पे स्पाइन के साथ लगा हुआ ये ऑर्गन होता है, इसको हम कहते हैं पैंक्रियास. जो पैंक्रियास हमारी बॉडी में ऑर्गन है, इसके दो बहुत इंपॉर्टेंट काम है. नंबर वन, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर डाइजेशन. तो ये कुछ डाइजेस्टिव जूसेस बनाता है जो हम खाना खाते हैं उनको डाइजेस्ट करने में, उनको पाचन करने में हेल्प करता है. दूसरा, पैंक्रियास का जो काम होता है वो इंसुलिन बनाता है. तो हम जो हमारी इंसुलिन, हम सबको पता है कि हमारे ब्लड शुगर लेवल्स को कंट्रोल करती है. तो पैंक्रियास के दो इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं, इंसुलिन बनाना, ब्लड शुगर को कंट्रोल करना, और डाइजेशन में हेल्प करना. अब ये क्रॉनिक पैंक्रियाटाइटिस क्या बीमारी है? तो क्रॉनिक पैंक्रियाटाइटिस का मतलब है कि पैंक्रियास के अंदर सूजन हो रही है, पैंक्रियास के अंदर स्वेलिंग हो रही है, और जो पैंक्रियास की जो नली है, जो पैंक्रियास की डक्ट है, उसके अंदर जगह जगह पर रुकावट आनी शुरू हो जाती है, और पैंक्रियास की नली के अंदर स्टोन्स बनने शुरू हो जाते हैं. इतनी ज्यादा कई बार सूजन होती है कि आसपास के जो ऑर्गन्स हैं, कभी कभी स्टमक नैरो हो जाता है, कभी कभी बाइल डक्ट की नली नैरो हो जाती है. तो इसके क्या कारण है, किस वजह से किसी इंसान को क्रॉनिक पैंक्रियाटाइटिस होता है? तो जो अडल्ट पेशेंट्स होते हैं उनके अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट कारण जो होता है वो अल्कोहल और स्मोकिंग है. बट एक छोटे बच्चे के अंदर तो अल्कोहल और स्मोकिंग नहीं है. तो बच्चों के अंदर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कारण है क्रॉनिक पैंक्रियाटाइटिस का, वो जेनेटिक है. उनकी जीन्स में कुछ ऐसी म्यूटेशंस हैं जिसकी वजह से वो प्रीडिस्पोज्ड हैं क्रॉनिक पैंक्रियाटाइटिस से सफर करने के लिए. अब अगर एक बच्चे को क्रॉनिक पैंक्रियाटाइटिस हो जाए,
तो उसको क्या सिम्टम्स होंगे? जैसे कि इस बच्चे को सिवियर पेन, पेट के ऊपरी हिस्से में बहुत जबरदस्त दर्द होता है जो कि बैक की तरफ रेडिएट करता है, और इतना सीवियर पेन होता है कि आप जो नॉर्मल हम दवाइयां खाते हैं उनसे आराम नहीं पड़ता है, तो हॉस्पिटल में जाना पड़ता है, इंजेक्शन लगवाने पड़ते हैं। पेन के साथ साथ कभी कभी बाइल डक्ट के अंदर रुकावट हो जाती है, तो पेशेंट को जॉन्डिस हो जाता है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि पैनक्रियास इंसुलिन बनाती है, तो कभी कभी कुछ बच्चों में डायबिटीज तक हो जाती है क्रॉनिक पैनक्रियाटाइटिस। और क्योंकि इन बच्चों को इतना तेज दर्द होता है, ये बच्चे अपना नॉर्मल खाना पीना नहीं खा पाते हैं, उसकी वजह से ये मैलन्यूट्रिशन में चले जाते हैं, मैल नरिश्ड हो जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं। अब हम अपने इस प्यारे से बात बच्चे के बारे में बात करते हैं। ये 7 साल का बच्चा है और इसको पिछले 3 साल से सिवियर पेन होता था, अपर एब्डोमेन में पेन होता था, और इतना पेन होता था कि ही वॉज गोइंग टू द हॉस्पिटल्स रिपीटेडली, और हॉस्पिटल्स में भी बहुत स्ट्रॉन्ग इंजेक्शन इंक्लूडिंग मॉर्फिन, इतने स्ट्रॉन्ग इंजेक्शन इस बच्चे को लगवाने पड़ते थे अपने पेन को रिलीव करने के लिए, और इसके बाद भी इतने अच्छे से पेन रिलीव नहीं होता था, क्योंकि इसको इतना दर्द होता था, ये अपना खाना ठीक से नहीं खा पाता था, ये कमजोर होता जा रहा था, इसका वजन भी कम था, इसका वजन सिर्फ 17 किलोज। उसके बाद क्योंकि सूजन इसकी बढ़ती गई, इसकी पित्त की नली में रुकावट हो गई, इसको जॉन्डिस भी हो गया, एक दूसरे हॉस्पिटल में गया, वहां पर डॉक्टरों ने एंडोस्कोपी से जॉन्डिस को कम करने के लिए एक स्टेंट डाल दिया। तो अब इस बच्चे का क्या इलाज था? इस बच्चे को सीवियर पेन हो रहा था, मॉर्फिन के इंजेक्शन लग रहे थे, जॉन्डिस हो गया था, कमजोर हो रहा था, तो इसके लिए सिर्फ एक ही इलाज था, वो सर्जरी थी, तो इसकी सर्जरी होना बहुत जरूरी था। बट ये दिल्ली के बहुत सारे हॉस्पिटल्स में गया, और क्योंकि ये छोटा है, कमजोर है, तो डॉक्टर्स ने कहा कि इसकी ओपन सर्जरी भी नहीं हो सकती है। तो फिर थका हार के परेशान होके ये हमारे पास सीके बिरला हॉस्पिटल के अंदर आया। जब हमने इस बच्चे को देखा तो हमने कहा कि हम इसकी मदद जरूर करेंगे, और हम नॉर्मल जो कन्वेंशनल ऑपरेशन होता है पूरा पेट काट के, हम इस छोटे से बच्चे का पूरा पेट क्यों काट दें, इसको इतना तकलीफ, इतना दर्द क्यों दें, और एक जिंदगी भर का एक स्कार इसको क्यों दे, जो आप बड़ा होकर भी ये देखता रहे कि मेरे का इतना बड़ा ऑपरेशन हुआ, इतनी तकलीफ हुई। तो हमने सोचा कि इस ऑपरेशन को हम एंड्रोस्कोपिक की होल मिनिमली इन्वेसिव टेक्निक से करें। तो इस सोच के बीच में हमारा क्या पर्पस था, हम क्या अचीव करना चाहते थे? हम ये अचीव करना चाहते थे कि इस बच्चे की रिकवरी फास्ट हो, इस बच्चे को पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड में पेन ना हो, जिस तकलीफ से बच्चा सफर कर रहा था वो तकलीफ पूरी तरह से ठीक हो जाए, और पेट पे कोई गंदा निशान इसके ना आए। बट इस थॉट के साथ काफी सारे चैलेंजेस भी थे। तो हमारे मन में थोड़ा सा ये था कि ये बीमारी, आज तक दुनिया में इस बीमारी को लैप्रोस्कोपिक टेक्निक से बहुत बहुत कम, गिने चुने आई वुड से 3-4 पेशेंट्स के अंदर दुनिया में रिपोर्ट्स हैं जिसके अंदर, इतने छोटे बच्चे के अंदर इस ऑपरेशन को लैप्रोस्कोपिक टेक्निक से किया गया है। तो ऑब्वियसली एक बहुत बड़ा चैलेंज था। दूसरा चैलेंज कि इतने छोटे बच्चे में हम जो नॉर्मल अडल्ट साइज के इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो कैसे डालेंगे, पेट में जगह ही नहीं है, वो इतना छोटा है, तो इतने बड़े ऑपरेशन को इतनी स्मॉल टेक्निक से हम कैसे अंजाम देंगे। तीसरी चीज, क्योंकि ये बच्चा ठीक से खाना पीना नहीं खा पा रहा था, इसका न्यूट्रिशनल स्टेटस पुअर था, तो हम उसको कैसे, क्या वो इस ऑपरेशन को झेल पाएगा कि नहीं झेल पाएगा। तीसरी, साथ में क्रॉनिक पैनक्रियाटाइटिस के साथ इसके बाइल डक्ट में भी रुकावट थी, हमें उसका भी इलाज करना था। तो ये कुछ चैलेंजेस हमारे सामने थे। अगर हम दुनिया में इस ऑपरेशन के बारे में बात करें तो क्रॉनिक पैनक्रियाटाइटिस की सर्जरी अपने आप में चैलेंजिंग है, नंबर वन। इवन अडल्ट पेशेंट्स में चैलेंजिंग होती है, और इवन ओपन टेक्निक से अगर हम पूरा पेट काट के भी ऑपरेशन करते हैं तो वो भी इंडिया में बहुत गिने चुने सेंटर्स में ही इस चीज का ऑपरेशन होता है। लैप्रोस्कोपी फॉर क्रॉनिक पैनक्रियाटाइटिस तो बहुत बहुत इक्के-दुक्के इंस्टीट्यूट्स पूरे इंडिया में, अडल्ट पेशेंट्स में वो भी करते हैं, और हमने अडल्ट पेशेंट्स में लैप्रोस्कोपिक सर्जरी, क्योंकि हमें क्यों कॉन्फिडेंस था कि हम, क्योंकि पूरी दुनिया में नहीं हुआ, हमें क्या ऐसा कॉन्फिडेंस आया कि हम इस बच्चे की लैप्रोस्कोपिक सर्जरी कर सकते हैं? वो कॉन्फिडेंस इसलिए था कि पूरी दुनिया की जो लार्जेस्ट सीरीज है क्रॉनिक पैनक्रियाटाइटिस की अडल्ट पेशेंट्स की, वो हमने ही रिपोर्ट करी थी, सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस हमारे पास था। तो हमने कहा हम इस छोटे बच्चे में भी वो चीज हम करेंगे, और मैं ये कह सकता हूँ कॉन्फिडेंस के साथ कि ये केस प्रोबेबली फर्स्ट
and youngest child in India and amongst the very few in the world with such a condition to undergo successful surgery at CK Birla Hospital, Punjabi Bagh. अब आप ये तस्वीर देखिए, ये ओपन सर्जरी में ऐसा ऑपरेशन होता है इस बीमारी के लिए। बच्चे के पूरे पेट में इतना बड़ा सा स्कार आता है और इस बच्चे का अगर आप पेट देखें तो बहुत छोटे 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 5 मिलीमीटर 1 सेंटीमीटर के छोटे छोटे से हमने ऑपरेशन कर कट्स देखे, इस बच्चे का ऑपरेशन किया। तो ये जो ट्रीटमेंट है ये एक टीम वर्क है, ये नहीं कि एक सर्जन ने आके एक सर्जरी कर दी। क्यों कॉन्फिडेंट थे इस सर्जरी को करने के लिए? वो इसलिए कि हमारे पास एक बहुत अच्छी एनेस्थीसिया टीम थी, हमारे पास एक बहुत अच्छी क्रिटिकल केयर टीम थी, हमारे पास बहुत अच्छी नर्सेस थी जो इस छोटे से बच्चे का ख्याल रख सकती थी, और हमारे पास अक्षत और विपुल जैसे लोग थे जो हमको हर लेवल पे सपोर्ट कर रहे थे। सर आपको कॉन्फिडेंस कैसे आया कि ठीक है मैं इस केस को कर सकता हूँ? अगर दिल्ली से इतने सारे हॉस्पिटल से ट्रीटमेंट ये रिजेक्ट होके आया तो आपको कैसे कॉन्फिडेंस हुआ कि हाँ ठीक है कोई नहीं कर पा रहा है तो मैं ही इसको कर लूँगा? ऐसा क्या कॉन्फिडेंस आपके अंदर आया? आपको बताता हूँ कि मैंने आपको जैसा बताया कि जो पैनक्रियास की सर्जरी होती है एक वो अपने आप में चैलेंजिंग सर्जरी होती है, क्रॉनिक पैनक्रियाटाइटिस। हमने पूरी दुनिया में लार्जेस्ट सीरीज ऑलमोस्ट मोर देन 50 पेशेंट्स ऑफ अडल्ट पेशेंट्स ऑफ क्रॉनिक पैनक्रियाटाइटिस की दुनिया की लार्जेस्ट सीरीज रिपोर्ट करी, वर्ल्ड लिटरेचर में पब्लिश भी हुई, वो सब अवेलेबल है। तो उसके साथ जो उस एक्सपीरियंस के साथ जब आप करते हो मोर देन 50 पेशेंट्स में आप इतनी चैलेंजिंग सर्जरीज करते हो, और उसके बाद हमने इससे एक बड़े बच्चे में भी ऐसी सर्जरी करी, और उसके बाद हमने सोचा कि हम बच्चों में भी कर सकते हैं तो इतने छोटे बच्चे में भी हम कर पाएंगे। तो एक लर्निंग कर्व जो इतना हमने एक्सपीरियंस लिया 50-60 पेशेंट्स का, उसके बाद हमने इस बच्चे के ऊपर ये सर्जरी करी। तो ये पहला बच्चा है आपने जो इंडिया में इतना छोटा, इतना छोटा 7 साल का छोटा बच्चा इंडिया में पहली बार आपने रिसर्च किया।